नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल ट्रीटमेंट विद होम्योपैथी में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जस्टिसिया क्यू होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे जो जस्टिसिया मेडिसिन होती है, क्या क्या इसके साइन एंड सिम्टम्स होते हैं और किन किन कंडीशन में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों जुड़ रहिएगा वीडियो के लास्ट तक। बताना चाहूँगा अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि चैनल से जुड़ी हर नोटिफिकेशन पहुंचे आप तक सबसे पहले। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। दोस्तों जस्टिसिया मेडिसिन होती है प्लांट किंगडम की मेडिसिन होती है। इसका जो पूरा नाम होता है जस्टिसिया टोडा या बसा का इसका पूरा नाम होता है। दोस्तों जो जस्टिसिया मेडिसिन होती है भारतीय झाड़ी का नाम होता है। इसको आम भाषा में सिंगी या फिर बसा का नाम से जाना जाता है। दोस्तों बात करते हैं जस्टिसिया मेडिसिन के साइन एंड सिम्टम्स के बारे में और किन किन कंडीशन में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों जो इसका मेन यूज है वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के ऊपर। अगर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कोई भी किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है तो उसको ठीक करने के लिए ये बहुत अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों अगर किसी को रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में एक्यूट कैथरेटल कंडीशन है, उसको शुरुआती दौर में अगर किसी को खांसी है या फिर जुकाम है, रनी नोज है, तो उसके लिए बेस्ट मेडिसिन है। दोस्तों बात करते हैं इसके अगले यूजेस के बारे में। तो दोस्तों जिसका अगला यूज है प्रॉक्सिमल कफ। दोस्तों अगर किसी को प्रॉक्सिमल कफ की शिकायत है, प्रॉक्सिमल कफ क्या होती है दोस्तों, अगर किसी को एक बार खांसी उठ जाए तो उसको लगातार आधे घंटे 1 घंटे तक लगातार उठती रहती है, जिसमें ऐसा पेशेंट को महसूस हो सकता है कि उसका दम घुट जाएगा अगर वह ऐसे ही खांसता रहा। तो सांस इसमें आती नहीं है, सांस लेने में उसको परेशानी होती है। तो इस प्रकार की अगर खांसी होती है तो उसको प्रॉक्सिमल कफ कहा जाता है। तो दोस्तों अगर किसी को प्रॉक्सिमल कफ की शिकायत है तो उस कंडीशन में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा इस मेडिसिन के बेनिफिट देखने को मिलेंगे। दोस्तों बात करते हैं इसके अगले यूजेस के बारे में। दोस्तों जो इसका अगला यूज़ है डिस्निया। दोस्तों अगर किसी को खांसी है और खांसी के साथ सांस लेने में किसी को परेशानी हो रही है और साथ ही उसको बलगम आने की शिकायत है, बलगम जो है वो सीने पर जमा रहता है जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो उस कंडीशन में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर बात करें इसके अगले यूजेस के बारे में तो दोस्तों जो इसका अगला यूज़ है होपिंग कफ। दोस्तों अगर किसी को होपिंग कफ की शिकायत है, होपिंग कफ को आम भाषा में कुत्ता खांसी भी कहा जाता है, जिस पर कुत्ता खांसता है, खांसते समय सांस आए या सांस की सीने में आवाज़ सी आती है, तो उस कंडीशन को होपिंग कफ कहा जाता है। दोस्तों होपिंग कफ के केस में भी आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं इसके अगले यूज के बारे में। तो दोस्तों जो इस मेडिसिन का अगले यूज है चेस्ट टाइटनेस। दोस्तों अगर किसी को ऐसा महसूस होता है कि उसके जो सीना है उसमें बहुत सारा बलगम जमा है जिसकी वजह से उसको चेस्ट में टाइटनेस की परेशानी है, सांस लेने में उसको दिक्कत हो रही है, चेस्ट में पेन हो रहा है, तो उस कंडीशन में भी जो जस्टिसिया मेडिसिन है वो बहुत अच्छा काम करती है। अगर बात करें इसके अगले यूजेस के बारे में तो दोस्तों अगर कोई व्यक्ति अपने घर में जैसे ही जाता है उसको खांसी होने लगती है, खासकर कमरों में, तो कमरों में अगर उसको खांसी होने लगती है और वो अगर बाहर जाता है तो उसको जो खांसी वो थोड़ी कम हो जाती है, छत पे चला जाए या बाहर टहलने चला जाता है या खुली हवा में अगर वह जाता है तो उसको जो खांसी है वो बिल्कुल बंद हो जाती है। अगर वह घर में जाता है तो उसको खांसी होने लगती है या सांस लेने में उसको तकलीफ सी होने लगती है, तो उस कंडीशन में भी जो जस्टिसिया मेडिसिन है वो काफ़ी अच्छा काम करती है। अगर बात करें इसके अगले यूजेस के बारे में तो दोस्तों अगर किसी को खांसी हो रही है, साथ ही उसको छींके आने की समस्या है और खांसी में बलगम आने की समस्या है, बलगम के साथ उसको डिजनिया की शिकायत है, सांस लेने में उसको तकलीफ हो रही है, तो जस्टिसिया मेडिसिन काफ़ी अच्छा काम करती है। बात करें इसके अगले यूजेस के बारे में तो दोस्तों इसका अगला यूज़ है गले के ऊपर इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है। दोस्तों अगर किसी गले में हॉर्ननेस की परेशानी है, गला जो है वो बैठा हुआ है, गले में बोलते समय आपको गले में अगर दर्द होता हो तो उस कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर बात करें इसके अगले यूजेस के बारे में तो दोस्तों जिस मेडिसिन का अगला यूज़ है दोस्तों एक्यूट रेनाइटिस। दोस्तों अगर किसी को एक्यूट रेनाइटिस की परेशानी है, रनिंग नोज की परेशानी है, नाक बहती रहती है, नाक में से पतला पानी जैसा बलगम आता है या फिर काला बलगम अगर किसी की नाक से आता है, तो उस कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें अगर इसके अगले यूज के बारे में तो दोस्तों अगर किसी को साइनोसाइटिस की परेशानी है, एक्यूट साइनोसाइटिस की परेशानी है, जो साइनोसाइटिस है वो कुछ नई है, मतलब ज़्यादा पुरानी नहीं है, तो जिसकी वजह से सर में दर्द रहने की उसको समस्या है, जो बलगम है वो ऐसा लगता है कि माथे में सारा जमा है जिसकी वजह से सर में दर्द रहता है, खासकर टेम्पोरल रीजन में अगर किसी को दर्द रहता है तो उस कंडीशन में जो जस्टिसिया मेडिसिन है उस बलगम को निकाल कर आपके सर को थोड़ा हल्का सा बनाती है और आपको जो सर का दर्द है वो दूर हो जाता है। अगर बात करें इसके अगले यूजेस के बारे में तो दोस्तों जो इसका अगला यूज है ब्रोंकाइटिस। दोस्तों अगर किसी को ब्रोंकाइटिस की समस्या है, जो फेफड़े होते हैं, जो सांस की नलियाँ होती है, अगर उस पर इन्फ्लामेशन है, जो ब्रोंकाइट ट्यूब होती हैं उसमें
बलगम जमा होने से जो उसका ब्रोंकाई का साइज़ है वो थोड़ा नैरो हो जाता है, पतला हो जाता है, जिससे आपको सांस लेने में अगर दिक्कत हो रही है तो उस कंडीशन में भी आप जस्टिसिया मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो आपने देखा जो जस्टिसिया मेडिसिन है कितनी इफेक्टिव मेडिसिन है, खासकर रेस्पिरेटरी ट्रैक के ऊपर। और रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन के लिए आप अगर इस मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा इस मेडिसिन के बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। दोस्तों, बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो दोस्तों, जो इस मेडिसिन की डोज है वो 20-20 बूंदे सुबह, दोपहर, शाम आधे कप गुनगुने पानी में डालकर इसकी दिन में 4 से 5 बार आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतनी ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो कृपया वीडियो को लाइक करें, कमेंट कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।